हमारे लिए बेकार और बेसूद है। रही बात तूफान की महाकाल, तो किश्ती और बागबान तो क्या, हम तो वो भंवर हैं जिसमें समुंदर के समंदर डूब जाते हैं। मुझे क्यों ऐसा लगता है तुम मुझसे प्यार नहीं करती? क्योंकि नहीं करती। और मुझसे शादी नहीं करना चाहती। राइट, नहीं करना चाहती। इस बार गड़बड़ की ना तो हाथ पकड़ के मंडप तक ले जाऊं।